साउंड इफेक्ट एक ऐसी चीज है जो कि बहुत सारे यूट्यूबर्स यूज करते हैं, लेकिन जिनको नहीं आता उनके लिए ही मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। वीडियो को एंड तक देखते रहना। एंड में आपके लिए एक सरप्राइज है। मैंने एक ट्रांजिशन देखा है, क्या मैं उसका ट्यूटोरियल डालूं या ना डालूं, या आप मेरे को बता देना। लास्ट में है वो, तो वीडियो पूरी देखते रहना। यकीन नहीं हो रहा तो ये वीडियो को देख लो। पहली वीडियो वो है जिसमें कि साउंड इफेक्ट नहीं है, और दूसरी वीडियो वो जिसमें साउंड इफेक्ट। अब साउंड इफेक्ट बोला है तो इसका मतलब ये नहीं कि साउंड आप डालते ही जाओगे और साउंड की खिचड़ी बना। हम साउंड इफेक्ट को सलाद की तरह सिस्टमेटिक और जहां जहां जरूरत है अच्छे से लगाएंगे, जैसा कि आपने पहले वाली वीडियो में देखा ही होगा। साउंड इफेक्ट वीडियो को अच्छा भी बना सकता है और बुरा भी बना सकता है। आप देखो, साउंड आप कहीं से भी ले सकते हैं। गूगल पे सिर्फ आपको सर्च करना है फ्री साउंड इफेक्ट, वहां पे आपको बहुत सारे वेबसाइट मिल जाएंगी जिसमें फ्री साउंड मिल रहे होंगे। अगर आपको पेड खरीदना है तो वो तो आपकी चॉइस है, लेकिन मैं तो कहीं पेड वाले यूज नहीं करता अभी तक, क्योंकि पैसे क्यों वेस्ट करने जब फ्री में भी उतना ही इफेक्ट मिल रहे हैं हमें। तो बस कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट है जो हर कोई यूज करता है, वो मैं साइड में लिखते रहूंगा और उसके साउंड बताता रहूंगा। पहला तो है पॉप साउंड इफेक्ट, दूसरा वूस साउंड इफेक्ट, तीसरा है नाइट साउंड इफेक्ट, चौथा है कैमरा साउंड इफेक्ट। तो ये चार इफेक्ट जो मैंने आपको बताए ज्यादातर यूज किए जाते हैं, आपने भी हर किसी वीडियो में देखा होगा। आइए अब आपको मैं बताता हूँ कि साउंड को कैसे और कब लगाना है। सीधा प्रीमियर प्रो पे।